हेलो दोस्तों, बकचोदी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और हम जाते हैं घूमे का, वहाँ के हमारे रूम रही माते चल, लेकिन बहुत दूर है यार। ये मोर दो लौड़े लौड़े दोस्त आहिन और मैं यहाँ खड़े हूँ, जात में हूँ और इन्हीं देखा तो इनका चेहरा दिखाओ तो मादर चोर कहना देखा थोड़ी यहाँ के देखना। अरे मादर चोर, अरे मादर चोर, याद दे वक़ात मादर चोदा हूँ। और ये अब हो सड़ी के हमारे मामा लौड़े कुकुरिया का देखा है कहा मादर चोर कहाँ है कुकुरिया। दोस्तों आके कुकुरिया सो है यार, लेकिन मादर चोर दिखात नहीं। हाँ दोस्तों हदे देख डार देखा, थोड़ी जूम करके देख लिया दोस्त। लेकिन और ये बैड बॉय वाले मादर चोर टी शर्ट पहन के आए, हम ही बोलत रहे तो नहीं है कहत रही। और ये लौड़े बॉडी बना के दिखाओ थे, झाँट हसीन चूची बातें ऊँची ऊँची। मादर चोर बॉडी देखा लगा तो गाड़ फाड़ के अपने में डाल रही। ओ सड़ी छोड़ दे मादर चोर, उधर दिखा तो गाड़ फाड़ देंगे। तो देखा भाई वहाँ के बहुत जंगल है, मान ला के लड़की यहाँ घपा घप करे वो सड़ी मजा अच्छी मादर चोर। लौड़े बहुत दांत निकलते लौड़े, मुँह में लंग दई दो वो सड़ी के। तो गाइस ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए। तो आगे बहुत लाइक कमेंट शेयर, थैंक यू।